नमस्कार दोस्तों आप लोग को मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। हाफ एचपी का मोटर पंप हो, उसमें से आवाज़ आ रही है, चाहे कुछ भी हो रहा हो, ठीक है, पानी नहीं उठा रहा है, उसके विषय में हम बताने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चकवाल से लेकर और क्या नाम है, जो भी होगा हम बताने का प्रयास करेंगे। इस वाटर पंप से बैरिंग से बहुत आवाज़ आ रही थी, क्योंकि बैरिंग ख़राब था, नहीं ग्रीस सूख गया था दोस्तों। ठीक है, तो इसकी हमने धुलाई कर कर, ठीक है दोस्तों, और हमने क्या किया कि ग्रीसिंग भर दिया। उसके बाद इसका आवाज़ आना और सब कुछ होना बंद हो गया है दोस्तों। ठीक है, और भी यही वीडियो जानने के लिए, देखने के लिए, समझने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें, लाइक और सब्सक्राइब करते रहें, जिसके वजह से हमारा हौसला और मनोबल दोनों बढ़ता ही रहेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। जनता जनार्दन की जय बोलते हुए हम इस वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं। हाफ एचपी का मोटर पंप जो भी हो, वो कहाँ से कैसे क्या होता है, इसके लिए भी बताने का प्रयास करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसमें थोड़ा सा पेशेंस और थोड़ा सब्र की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि दोस्तों ये नहीं है कि आप ज़बरदस्ती आप इसमें सब कुछ कर देंगे। ठीक है दोस्तों, आपको देखिए दोस्तों कैसे सेटिंग की जा रही है, आपके ये सब लाइव सेटिंग की जा रही है दोस्तों। इसको आगे पीछे भगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आगे पीछे भगाया जाएगा तो मज़ा नहीं आएगा, और जो भी बनेगा वो आपके सामने बने तो मज़ा आएगा ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है दोस्तों, आप देखते रहिए हमारे वीडियो को। मैं ज़्यादा बात न करते हुए इसकी हम टॉपिक पे ही रहें तो अच्छा लगेगा। तो लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।